और इंडिया एनिमल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपका सवाल, वह कौन सा पंछी है जो कंकड़ पत्थर भी खा लेता है? ऑप्शन ए शुतुरमुर्ग, ऑप्शन बी कबूतर, ऑप्शन सी तोता, ऑप्शन डी चील। आंसर जानते हैं मित्र तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। आपको 10 सेकंड का समय स्टार्ट। सही आंसर मित्र ऑप्शन ए शुतुरमुर्ग जो कंकड़ पत्थर भी